अगर आप भी इस साउंड इफेक्ट्स को यूज करके अपनी वीडियो को और इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हो तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज मैं आपको 30 से भी ज्यादा फ्री साउंड इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूं, जिसको आप फ्री में यूज कर सकते हो। आपने ये सारे साउंड इफेक्ट सुने तो होंगे, पर आपको इन सारे साउंड्स का नेम और इसको कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में नहीं पता होगा। डोंट वरी, तो आज की वीडियो में आपकी इसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाला हूँ। मैं आपको 30 साउंड इफेक्ट सुनाने वाला हूँ, पर उससे पहले आप वीडियो को लाइक करो यार, सब्सक्राइब ठोको यार। आपका भाई आपके लिए फ्री में चीजें प्रोवाइड कर रहा है, तो लेट्स रेडी। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। अभी हमने सारे साउंड इफेक्ट को प्ले कर लिया है। आपको इनमें से कौन सा साउंड इफेक्ट सबसे अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बताना। एंड अभी हम बात करेंगे साउंड इफेक्ट के डाउनलोड के बारे में। मैंने सारे साउंड इफेक्ट की एक फाइल तैयार करके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। आपको इस लिंक को ओपन कर लेना है और यहाँ से आप साउंड्स को प्ले करके यहाँ से बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। ऐसे और यूट्यूब रिलेटेड हेल्पफुल कंटेंट देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।